सारा राज्य को छुईला मौसुमी किंतु वर्षार देखा नहीं। राज्यर 8 जिले में पड़ो एल निनो बड़ प्रभाव। 46 वर्ष सबुठु सुखिला जून। देश में 46% नियंटिया वर्षा, ओडिशा रे 52%। मौसुमी आसीबो, वर्षा आनिबो, चाष पई पाग अनुकूल होबो। राज्य रे सबु आशा पानी फटाई देछि एल निनो भली स्थिति। एथर एमिति तो विलंबरे पहुंचिला मौसुमी, सेथिरे पुणी आशानुरूप वर्षा नाही। फलरे चाष कार्य प्रभावित होईछि। पर्याप्त वर्षा न होबारु जमी प्रस्तुति और बिहन बुणा काम ठप पड़िछि। वर्षा अभावरु अनेक स्थान रे चाष जमी सुखिला। कृषि पाणीपाग विभागर पूर्वानुमान दक्षिण ओडिशार 4टी एवं उत्तर ओडिशार 4टी जिल्ला रे एहार प्रभाव अधिक रहिबो। उत्तर ओडिशार मयूरभंज, केन्दुझर, देवगढ़, सुंदरगढ़ और दक्षिण ओडिशार कोरापुट, मालकानगिरी, रायगड़ा, नवरंगपुर एसबु जिल्ला रे एथर कमिबो वर्षा। एथिपाई स्वल्प किसम बिहन संपृक्त जिल्ला चाषी को जोगाइबा पई योजना करिछि कृषि विभाग। तेबे उच्चा जमी रे चाषी माने धान व्यतीत अणधान फसल करने को परामर्श देइछन्ति कृषि विज्ञानी डॉक्टर तुषार रंजन महांती। केन्द्र और पश्चिम भारतर अधिकांश अंचल आकाश बादल मुक्त रही। पाणीपाग विज्ञानी कहवा अनुଯାयी चलित वर्षर जून गत एक शताब्दी अधिक समय मध्य सबुठु शुष्क भावे परिणत होगाकू जाउछि। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।